हेलो दोस्तों, वेलकम टू अवर यूट्यूब चैनल। आज के इस वीडियोज़ में हम दोस्तों गोदरेज का डबल डोर का रेफ्रिजरेटर के बारे में डिटेल सब बताएंगे। एक्सटीरियर और इंटीरियर लुक आपको यहाँ पे दिखाएंगे। दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं एक्सटीरियर लुक काफ़ी प्रीमियम है। डबल डोर का रेफ्रिजरेटर है, 3 स्टार है। और इसमें आपको यहाँ पे लिखा गया वाइडेस्ट सेल्फ विथ ऑप्टिमम कूलिंग। दोस्तों ये काफ़ी चौड़ा है अपने सेगमेंट पे और काफ़ी अच्छा दिखने में लुक है इसका। इंटीरियर लुक आप ऊपर की तरफ देख सकते हैं, काफ़ी अच्छा है। और यहाँ पे देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा स्पेस आपको दिया गया है। और इसके नीचे की तरफ आपको जो बॉक्स दिया गया है, डोर दिया गया है, उसमें आप यहाँ पे देखिए काफ़ी प्रीमियम है अंदर का लुक, इंटीरियर का लुक। दोस्तों अलग रेफ्रिजरेटर के कंपैरिजन करें तो दोस्तों इसका लुक काफ़ी प्रीमियम है। इसके अंदर आप यहाँ पे देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा स्पेस आपको मिल जाता है। इस वीडियोज़ को एंड तक देखते रहिए तो आपको इसके प्राइस और इसके अलग डिटेल्स के बारे में आपको पता चल जाए। दोस्तों अगर आपको इसी तरह वीडियोस देखना है, हमारे चैनल का भी रेड सब्सक्राइब बटन दबाकर सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाइए ताकि आप हमारा हर लेटेस्ट टेक्निकल और ऑटोमोबाइल दुनिया से रिलेटेड वीडियोस सबसे पहले देख पाएँ। दोस्तों प्राइस की बात की जाए तो इसका प्राइस लगभग 34,000 रुपीज़ के आसपास है। और इसका लुक आप देख सकते हैं काफ़ी प्रीमियम है। वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग, सब्सक्राइब फॉर मोर वीडियोज़।